भाई साहब कहाँ से आए हैं? गोरखपुर से। गोरखपुर से है ना। फैंटम 4 प्रो ड्रोन लिए ना, 2 को बैटरी के साथ दिए हैं, मेमोरी भी दी है, बैग भी दी है, ठीक है ना। और अच्छा लगा ना बात व्यवहार? रेट भी अच्छा लगा, कोई दिक्कत नहीं ना हुआ? नहीं। तो ग्राहक के लिए कुछ बोल दीजिए ना। आए यार, ड्रोन वीडियो DSLR सब चीज़ ले जाए, अच्छा रेट में मिलता है। आपको जो भी चाहिए ड्रोन DSLR कैमरा से सब कुछ मिल जाएगा। भाई साहब आए हैं यूपी से, देवरिया से। आप लोग भी आइए और दुकान एक बार जरूर विजिट कीजिए। अच्छा लगेगा तो आइएगा, रेट वोट अच्छा लगेगा, नहीं तो कोई बात नहीं है। थैंक यू, ठीक है।